गंदे हो चुके हैं, पूरे घीस चुके हैं। हम शॉप में पहुंच चुके हैं। शॉप में पहुंचने के बाद देखिए अभी काम चल रहा है ब्रेक शू का, क्योंकि जो बाइक की जो ब्रेक थी वो लग नहीं रही थी पीछे वाली। अभी ब्रेक शू का काम करवाएंगे और दिखाता हूँ मैं आपको अभी, है ना। आ चुके हैं इसके नए ब्रेक शूज, पुराने वाले और ये नए वाले पूरे गंदे हो चुके हैं, पूरे घीस चुके हैं, पूरे प्लान है ये खरखरे हैं। नए डलवा रहे इसमें बनाएंगे तो भैया बस वीडियो बना, बस नहीं बना हुआ बना देगा ये कैसे रखना है तेरे को। ये जुट चुका है यहाँ पे, आगे भी से लग चुका है। क्या करना है? अंदर चैन टाइट कर देना भैया इसकी। फाइनली जो अपनी गाड़ी का काम हो चुका है, ये आगे नीचे को क्या करो। हमने चैन सेट ले लिया है बाइक का चैन सेट ठीक करवाने आए अभी हम यहाँ पे। चैन सेट लगाएंगे, इसका देख सकते हैं बजाज का चैन सेट है। साले हो रहा है भाई। बाइक की पुरानी बैटरी कितनी की आती है आपके पास? बाइक की पुरानी बैटरी क्या करोगे? लोग है नहीं आप ले लीजिए ना। कितने तक के पड़ी हो? दो पड़ी है। कौन सी एलईडी है? एमरन का है, सुपर स्प्लेंडर का। इसका है एमरन का है, सुपर स्प्लेंडर। सही है, सही तो पड़ना चाहिए, मतलब चेंज करवाया था, लेके आ गया था उसका। सही है तो साले मुझे दे दे। जाम हो गया क्या ये भी? लग तो रहा है जाम हो गया ये।
है चैन से डालने के पैसे अलग है, मैंने मुझे पता है, आपने बताया था। तो बोलते वो दिए नहीं है ना, तो मुझे लगा ना कहीं कहीं ऐसा होता है ना कि दुकान के पैसे लग देते हैं, इसके पैसे लग देते हैं, मुझे लगा ये तो खुल नहीं रहा है। दोनों होता है, सीधा उल्टा घुमाने है, सीधा उल्टा घुमाने में दोनों सीधा। ऑटो में चला जाए वो भी बड़ा हो रहा है। अरे ऑटो में ना जाम वाम लगा रहता है, घंटा जाम लगा रहता है साले, तू भी दुनिया जा रही है भैंस, जाम लगा रहता है। बात की आने के टाइम में चल मैं मानता हूँ, रात में चल ठीक है, दिन दहाड़े तो जा सकता है ऑटो में, 15 मिनट पहले 10 मिनट पहले चला जा। अब इसमें देखना तेरे भी तो भतीजा हो रहा है जाने आने का, तू जा रहा है वो आ रहा है लेके आ रहा है, 10 मिनट पहले चला जा। तू नहीं बोला छोड़ने के लिए, वो वही उसने बोला था छोड़ने के लिए, मैं तो बोल रहा ऑर्डर चला अब जाता है। तो बैठ गया ना सही है, तो बैठ गया ना। आजकल तो भैया घर चले जाए, क्या कर सकते हैं भाई, जो दिखाता वो ठंडे वाला है लॉक। निकल गया निकल गया। इसके ऊपर दोस्तों फाइनली जो है अब हमने पूरा काम करवा लिया है। बाइक का एक चेन सेट लगवाया है और एक ब्रेक शू लगवाया है। दोनों का खर्चा जो मिलके बैठ गया है यहाँ पे 2000 के आसपास है, बैठ गया है।
और फाइनली जो आप घर के जाएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और ये ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा कि आपके यहाँ पे क्या नाम है, पल्सर 125 NS का जो चेन सेट है वो कितने का आता है, और जो ब्रेक शू है वो कितने का है। कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा, सो पता लग जाएगा कि कहाँ सस्ता है कहाँ नहीं है। हमारे यहाँ पे तो 1700 रुपये का चेन सेट मिला है, और ब्रेक शू जो थे उसके वो 200 रुपये के हैं। पूरी गाड़ी का काम हो चुका है, जैसे कि मैंने आपको पहले बता ही दिया था। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।